हमारे देश में जो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है 3 टियर सिस्टम पे है, जिला पंचायत, क्षेत्र पंचायत, ब्लॉक और विधानसभा, लोकसभा। उसमें क्षेत्र पंचायत, जिसको बीडीसी कहते हैं, आपके भी राज्य में, हमारे राज्य में, वो 2000 मतदाताओं पे चुने जाते हैं। जैसे गांव सभाओं में प्रधान चुना जाता है, ऐसे बीडीसी का भी चुनाव होता है। लेकिन बीडीसी के चुनाव के बाद उसका दायित्व तो केवल ब्लॉक प्रमुख के चुनाव में वोट देना है। उसके बाद न उसके कोई विकास में सहभागिता है, न उसकी कोई हिस्सेदारी है कि कम से कम कोई प्रस्ताव दे सके। कोई भी व्यक्ति जो चुना हुआ जनप्रतिनिधि अपने मतदाताओं के प्रति जवाबदेह होता है। मैं चाहता हूं कि जो मनरेगा जा रहा है वो लॉ एंड डिपार्टमेंट को जाता है, इरिगेशन को, ड्रेनेज को, और गांव सभाओं में तो क्षेत्र पंचायत के भी सदस्यों का प्रस्ताव का समावेश हो, जिससे कि वो प्रजातांत्रिक प्रणाली मजबूत होगी। वो चुने हुए जनप्रतिनिधियों का सम्मान, उत्तरदायित्व होगा और उस जनता का भी सम्मान होगा जिस जनता ने उनको चुना है। तो इसलिए मैं चाहता हूं कि इस पे माननीय संसदीय कार्य मंत्री जी बैठे हैं, हम सभी राज्यों में इस तरह के बीडीसी जो क्षेत्र पंचायत सदस्य हैं उनकी कोई भूमिका वोट देने की सिवा नहीं है। और 5 साल वो अपने मतदाताओं के प्रति जवाबदेह होते, रोज उन्हें सुनना पड़ता है। हम लोग अपने क्षेत्र में जाते हैं तो हमारा घिराव होता है कि साहब आखिर उनकी सहभागिता क्यों न हो। अध्यक्ष महोदय, मैं आपका आभारी हूं कि लग नहीं रहा कि ये शून्य प्रहर शाम का है, लग रहा है कि